आज हम बात करेंगे एबीसी की दूसरी हमारी ये वीडियो होगी। आज हम बात करेंगे ए की, पहले हमने बात की थी, और आज हम बात करेंगे ये ई जो है ये भी सेकंड वॉल्स है। 5 टोटल वॉल्स है, ए ई आई ओ यू, ए ई आई ओ यू, ये 5 वॉल्स हैं और 2 सेमी वॉल्स हैं, वाई एंड डब्ल्यू एंड वाई, ये 2 सेमी वॉल्स हैं। आज हम बात करेंगे ई की। ई की जो साउंड है ये है ए की, पेन, ए की जो कैट की साउंड है लॉन्ग साउंड है, और जो ई की साउंड है वो ए। जैसे पेन, बेन, मैन, टेन, रेन, बेन। सो जो ई साउंड है ये बहुत आसान साउंड है, इसकी ज़्यादा मुश्किल की ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं है, लेकिन कभी कभी ई जो है वो ए की प्रोनाउंसिएशन भी देता है। जैसे प्री है तो पी आर ई प्री होता है, तो कभी कभी पी आर ई प्रे भी होता है। जैसे लफ्ज़ है, एक लफ्ज़ होता है क्रिसेंट, जिसे हम लोग क्रिसेंट बोलते हैं, लेकिन ये सही लफ्ज़ क्रेसेंट होता है। क्रै, प्रीशियस कई लफ्ज़ बोलते हैं, लेकिन सही लफ्ज़ ये प्रेशियस होता है। तो कई दफ़ा ई जो है ए की आवाज़ भी देता है, जैसे कैट की आवाज़ होती है, बिल्कुल सेम आवाज़ देता है कैट की, जैसे कैट साउंड है, लेकिन ये थोड़ी सी शॉर्ट साउंड होती है। ए कैट, जैसे कैट की तो लॉन्ग साउंड होती है थोड़ी सी, लेकिन जो ए को अगर शॉर्ट करेंगे तो ये ई की साउंड निकलेगी। जैसे पेन, पेन में जो ई आता है, पेन, टेन, बेन, हैन, वेन, तो ये जो है शॉर्ट साउंड ए की, वो आपकी ई की साउंड बनती है। तो इसके साथ हम डिस्कस करेंगे कि जब 2 लफ्ज़ मिलकर इकट्ठे आते हैं तो वो अलग आप एक नई आवाज़ बनाते हैं। जैसे एस एच जब इकट्ठा आता है तो शीन की आवाज़ बनती है, जी एच इकट्ठा आता है तो गाफ, गैन की इकट्ठा आता है तो गाफ,